देखा इस कुत्ते जा रहे ठहर के। एक ही आ रहा देखिएगा इस पीछे, देखा इस कैसे ठहर के आ रहा है ये। देखा इस कैसे ठहर के जा रहा है कुत्ता। देखा इस कितने सारे कबूतर बैठे हैं यहाँ पर तार के ऊपर। और देखा ये जो सामने मंदिर है ना, वो मंदिर राधा कृष्ण मंदिर है। उस पर पेंट कर दिया है पीले रंग का और ऑरेंज रंग का। और देखिएगा ये सामने आप जगह देख रहे हैं ना, इस जगह को कहते हैं हरिद्वार में छोटी हर की पड़ी। यही जगह देखिएगा इस छोटी हर की पड़ी के नाम से जानते हैं इसको। और देख सकते हैं आप मोटा होता है, पूंछ उठा के चलते। तो दक्ष मंदिर है, दक्ष मंदिर ये वाली नदी जाती है, देख सकते हैं आप। हरिद्वार में जो दक्ष मंदिर है ये वाली नदी जाती है गाइस। देखिए गाइस कैसे कबूतर ही कबूतर बैठे हैं यहाँ पर। तो यार हेलो गाइस, आज मैं आपको एक चीज़ बताना चाहता हूँ। जैसे गाइस जो गंगा माता है, गंगा माता मतलब जैसे कई रिवर वगैरह जो होती है, तो गाइस रिवर वगैरह में क्या है कि अभी काफ़ी ज़्यादा लोग ये पूछते हैं कि यार इसमें बहुत ज़्यादा कूड़ा हो रहा है। तो गाइस मेनली कूड़ा फैला कौन रहा है? हम जैसे लोग फैला रहे हैं। हम गाइस उसमें जो है क्या गिरते हैं, आपको भी पता है कि जो लोग बाग उसमें फ़ोटो गिर देते हैं भगवान की। जो गाइस फ़ोटो उसको डायरेक्ट डालनी चाहिए और शीशे वगैरह निकाल के फ्रेम से निकाल के डालनी चाहिए, क्योंकि गाइस वो ज़्यादा वो नहीं होता पानी में, गलती नहीं वो सब चीज़ें। और गाइस जैसे जो मटके होते हैं छोटे छोटे लोग इस्तेमाल करते हैं नवरात्रों वगैरह में, गाइस मटके वगैरह गिर देते हैं। तो गाइस वो सब भी जो गिरते हैं वो सब गाइस गंगा में पड़ा रहता है हमेशा हमेशा के लिए। चिकनी मिट्टी कभी नहीं गलती, चिकनी मिट्टी कभी नहीं गलती गाइस। तो गाइस क्या है कि जब ये सब चीज़ें बेकार जब गंगा में पड़ी रहती है ना, तो गाइस गंगा का जो तल है वो ऊँचा हो जाता है गाइस, और उससे पानी बहने में बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम्स आती हैं। और गाइस क्या है कि जैसे कई लोग जब गंगा में जाते हैं तो कांच वगैरह पड़े रहते हैं तो उनके पैरों में लग जाते हैं। जब पानी कम होता है, किसी को जल भरना है, कहीं जाना है, तो गाइस हर की पैड़ी में भी ऐसा होता है गाइस। हर की पैड़ी में भी काफ़ी कांच वगैरह पड़े रहते हैं। जब पानी कम होता है तो श्रद्धालु जल भरने के लिए आते हैं नीचे पानी में, गंगा का स्तर घटा रहता है जब, तो गाइस ऐसे लोगों के पैर कट जाते हैं। तो गाइस इन सब चीज़ से तो यही है कि आदमी निपट नहीं सकता, कोई कितना ही कुछ कर ले, कोई मना कर लेगा ना गाइस, मैं भी मना कर लूँगा या कोई भी मना कर लेगा ना, तो कोई भी नहीं मानने वाला, हर कोई करेगा। क्योंकि गाइस ज़्यादातर क्या होता है कि हमारे घर वाले ही कर देते हैं जब, तो किसी को मना करके क्या फ़ायदा। तो गाइस क्या है कि इन सब चीज़ों को रोकने का एक ही तरीका है कि इन सबसे लड़ो ही मत, इन सबसे लड़ो ही मत, इन सबसे देखो ही मत। और मेनली क्या है कि गंगा को 4 से 5 महीने में, जब भी 4 से 5 साल में ना गाइस साफ़ होती है गंगा, आपको ही पता होगा, या हर साल, कहीं कहीं हर साल भी करवाते हैं गाइस, और कहीं कहीं 4 से 5 साल भी होती है। क्योंकि गाइस वो सारा कूड़ा 4 से 5 साल बाद बहुत काफ़ी इकट्ठा होता है, तो गाइस उसको निकाल देते हैं वो लोग, JCB वगैरह लगा के निकलवा देते हैं गाइस। तो वो ज़्यादा सही है मेरे ख्याल से, और यही चीज़ चली आनी चाहिए और चलती रहनी चाहिए गाइस, मेरे ख्याल से गाइस ये है मेरा ओपिनियन। और गाइस क्या है कि जैसे जो मटके वगैरह होते हैं इधर उधर हम फेंक देते हैं, गंगा में नहीं फेंकनी चाहिए मेरे ख्याल से मट्टी में इधर उधर फेंक दो कहीं, तो गाइस वो ज़्यादा सही है, क्योंकि गाइस इधर कूड़ा ही होता है। चलिए गाइस मैं आपको गंगा जी के व्यू दिखाता हूँ थोड़े अच्छे से। और गाइस इसी तरह की मज़ेदार वीडियोज़ देखने के लिए हमारे चैनल को लाइक शेयर सब्सक्राइब कर दीजिए। हेलो गाइस, आपका स्वागत है हमारी नई वीडियो में। तो गाइस क्या कहते हैं, आज मैं आपको एक घटना बताता हूँ जो मेरे पापा के साथ हुई थी। जैसे ठंडी की बात है, रात के समय की गाइस, आई थिंक 10-11 बज रहे थे गाइस। हमारे हरिद्वार में तिवड़ी की तरफ है, वहाँ ट्रेन की पटरी आती है, तो वहाँ से रास्ता जाता है गाइस, पहाड़ के किनारे का रास्ता है, ठीक है गाइस, ऐसी रास्ता जैसे दिख रहा। तो रात के समय की बात है गाइस, तो ना मेरे पापा ऐसे जा रहे थे रात को साइकिल से गाइस, ठीक है। तो जैसे थोड़ी सी दूर गए ना गाइस, उन्हें साइकिल ना भारी से लगने लगी। तो उन्होंने सोचा यार ये साइकिल भारी क्यों चलने लगी। तो उनके माइंड में आया कि यार क्या अब तक कोई बैठा हुआ ऐसे कुछ। तो जब उन्होंने पीछे मुड़ कर देखा ना, तो गाइस कोई था नहीं, ठीक है। फिर वो थोड़ी सी दूर हो गए, तो मतलब फिर और भारी हो गया उनकी साइकिल। तो वो कहने लगे यार कौन है भयंकर। तो फिर वो रुके, देखा तो कोई है ही नहीं यार। तो फिर वो थोड़ी दूर पैदल चले गाइस, मतलब साइकिल से करके, देखो अब तो नहीं लगती। तो थोड़ी दूर पैदल चले तो हल्की से लगी, फिर वो जैसी बैठ के चलने लगे गाइस, फिर से भारी चलने लगी उनकी साइकिल गाइस। वहाँ का वो डर के कहने लगा क्या है, भयंकर लगता है कोई
बैठा है इस पे। उन्हें मतलब आपकी बाइक पे या कुछ पे कोई पीछे बैठा होगा ना, आपको महसूस हो जाएगा इसकी कोई बैठा है मेरे पे उस पर बाइक पे या साइकिल पे, तो उन्हें महसूस होगा गाइस। तो फिर वो इसको बोले भाई उतर यहाँ से, चल यहाँ से निकल। तो उन्होंने ऐसे मतलब आगे देख के बोला, पीछे मुड़ के देख के नहीं बोला, तो ऐसे बोला, तब भी ना उतरा गाइस वो, ठीक है। फिर वो क्या करा, उन्होंने थोड़ी दूर ऐसे पैदल उतरे, पैदल पैदल गए, तो थोड़ी दूर जाते उन्होंने मतलब बैठ के फटाफट निकल गए गाइस उस रास्ते से नहीं, उस रास्ते की तो आज जाते ही रहते हैं यार, उस रास्ते से थोड़ा डरावना सा है। तो एक बार की और बात है गाइस, गाँव की बात है। गाँव में जैसे हमारे घर के ना, तो गाइस वहाँ आपको पता है गाँव में बहुत से ऐसे एरिया होते हैं जो ऐसे होते हैं जहाँ लोग आपको पता है निवास करते हैं ऐसे बहुत। तो वहीं रात को सोते गाइस, जैसे ही घर सा था वो बड़ा मतलब वीरान सा था एकदम, तो वहीं सोते मेरे पापा गाइस रात को, ठीक है। और ठंडी के टाइम तो गाइस, ठंडी के बता रहा हूँ, रह ही गए तो सो रहे थे। तो ठीक है, वो कहने लगे रात के ऐसे बज रहे होंगे, कुछ 12-1-2 बज रहे होंगे, ठीक है। कोई आदमी आया वहाँ से, लंबा सा गेट 7-8 फुट का लंबा सा आदमी आया। उन्होंने कहने ओए उधर हो बे, मुझे भी लेटने थे। पापा बोला कोई घर का आदमी होगा ऐसी कुछ, तो पापा ने लेटने दिया भयंकर, ठीक है। वो बार बार क्या करे, पापा की रेखा खींच ले भयंकर। तो पापा कह रहे ओए रजाई क्यों दे रहा, पापा मतलब उसे धकेलने की कोशिश करें, वो हिलता ही नहीं, मतलब जिस पोजीशन में वो लेटा था ना उससे वो हिल ही नहीं रहा, 1 इंच 2 इंच बिल्कुल भी नहीं हिल रहा गाइस वो। तो पापा कहने लगे क्या यार हिल भी नहीं रहा, तो पापा कहने लगे सारा अभी खींच लेता हूँ, सारे खुद ही हट जाएगा अपने आप। तो ऐसे करते करते रात बीती गई यार, वो कभी वो रजाई खींचे, कभी मैं खींचूँ भयंकर, मैं उसे हटाने की कोशिश करूँ, वो हटा ही ना। तो जैसे सुबह उठे ना, तो सुबह कहने लगे यार उस पापा के मतलब इस एरिया में इतने हिस्से में दर्द होने लगा, कहते यार सुबह उठते ही भयंकर बहुत दर्द होता, पता नहीं क्या मतलब रजाई उनके ऊपर थी क्या था, कहने लगे मुझे कुछ रात को होश नहीं रहता गाइस, सबको ही पता है। तो सुबह कहने लगे मेरे इतने हिस्से में दर्द होने लगा गाइस, इतने हिस्से में दर्द हुआ था कई दिन तक भयंकर। तो उन्होंने झड़वाया था, तो पता चला कि हाँ ऐसे वैसे हो। तो उस दिन के बाद से ना गाइस उस कमरे में कोई नहीं जाता भयंकर, अभी भी रहता है गाइस, कोई नहीं आता ना उसको सुनता है ना कोई।